नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल सॉफ्टवेयर गुरुजी में। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि हम चार्जिंग जैक कैसे लगाते हैं एक सिस्टमेटिक ढंग से। तो हमारे वीडियो में बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ये हमारा देखिए चार्जिंग बोर्ड है। इसमें देखिए ये हम PCB को कैसे साफ़ कर लिए हैं। ये हम आपको बिल्कुल माइक्रोस्कोप की मदद से आपको हम दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि कितना बेहतरीन तरीके से हम चार्जिंग जैक को लगा सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल स्पष्ट आप देख सकते हैं। इस तरह से सबसे पहले PCB को हम लोग क्या करते हैं कि साफ़ कर लेते हैं। साफ़ करने के बाद जैक को किस तरह से हम लगाते हैं माइक्रोस्कोप की मदद से, वो हम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप भी चार्जिंग जैक को लगा सकते हैं एक सिस्टमेटिक ढंग से, जो कि देखने के बाद आपको ऐसा महसूस नहीं होगा कि ये कंपनी का लगा हुआ है और एक मैनुअल हम लोग जो हाथ से लगाते हैं वो। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा थोड़ा क्या करते हैं, वो केमिकल हम लगा देते हैं। उसके बाद हम रांगा का यूज करेंगे और आयरन का यूज करके हम इसका चार्जिंग जैक को लगाएंगे। अब बिल्कुल ये देखिए पूरा स्पष्ट आप माइक्रोस्कोप की मदद से आप काम कर सकते हैं, जिसमें काम करने में आपको आसानी होगी। पिन एक दूसरे में शॉर्ट नहीं करेगा। तो वीडियो में बने रहें।